बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। एजी के फार्मिंग में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज मैं आपके सामने एक नई वीडियो लेके हाज़िर हुआ हूँ। तो उम्मीद है आप भाइयों को ये वीडियो भी पसंद आएगी। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारे पास आज अंकल अब्दुर्रहमान साहब हैं, इनसे कुछ बातचीत करेंगे। तो देखते हैं कि गोट फार्मिंग कैसे स्टार्ट करनी चाहिए। इन्होंने काफ़ी बकरियाँ रखी हुई हैं, तो इनसे कुछ मशवरा लेंगे। तो आइए चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? क्या हाल है? खैरियत से ठीक है ना? ठीक ठाक। अच्छा, तो अपना तारुफ शारुफ कराओ थोड़ा जा। हमारा नाम है अब्दुर्रहमान। अच्छा, तो मोड़ है रहना। ठीक है। कोटली इलाका है आज़ाद कश्मीर का। जी। अच्छा, हम बात इस पहाड़ी ज़बान में करेंगे तो उम्मीद है आपको सब भाइयों को समझ भी आ जाएगी। अच्छा दसो कि तुम कितना अर्सा होया बकरी शकरियाँ पालियां? बकरियां कोई हुई है ना 2 साल। कितना अर्सा होया? 2 साल हुई है ना। ठीक है। हाँ, कितनी बकरियाँ रखी हैं आजकल? बकरियां इस वेले 4। अच्छा, तो ये साल है तकरीबन तुम कितना इन्हें कमाई किन्ने हो? वो कमाई शमाई इन्होंने वाली है। कि- एवं एक चस्काया अच्छा ते खोली आना दिहाड़ी दे, मतलब दिहाड़ गुजारना। अच्छा, बुढ़े वाला चलो शौक पाले आए। शौक पालिया। अच्छा, ठीक है। मुनाफा नहीं, मुनाफा वाली है। अच्छा नहीं, असल च ज़्यादा बकरियां रखो ना तो फिर उन्होंने अच्छा खासा मुनाफा हो जाना। कोई ना कोई पत्तर शत्तर है ना कि क्या मुनाफा है। हाँ, बकरी टायर करो तो होना ना, नहीं है गल टायर मेहनत। ना करो तो फिर कख नहीं। बिल्कुल मेहनत करो तो बकरियां साग उतार होना। ये हाल है। तो अच्छा, तो इसलिए हूँ जिस सर्दियों का मौसम है तो अच्छो नहीं दिन, तो क्या कुछ खिलाने पिलाने नहीं, क्या हिसाब किताब है? इस वेले ये दाने शाने देई ना ते खोलने घड़ी लत्ता ढिली करी नीन और क्या पत्तर शुद्ध है कोई। अच्छा, हाँ, तो वैसे केड़ा पत्तर शत्तर बने सर्दियों के मौसम च? ये जांगली तूता ने बनया। अच्छा, वो भी हुन खत्म हो गया। आह बिल्कुल। तो कहू तो मन धमन शमन भी बनया पर वो खत्म हो गया। धमन बिल्कुल कोई नहीं ना, खत्म हो गया। सही है। ठीक। ये एक सदाबहार पौधा होता है, तो पहाड़ी ज़बान में उसको तमन कहते हैं। हाँ। तो एक होता है जैसे जैतून का दरख्त होता है ना, एक जंगली जैतून होता है, इसको पहाड़ी ज़बान में कऊ का दरख्त कहते हैं। कहो। तो वो ये सर्दियों में आप देख लें, इलाका हमारा बहुत प्यारा इलाका है माशाल्लाह। जी। ये जगह चेक करें, खुली जगह है, लेकिन अंकल ने थोड़ी रखी हुई हैं। हाँ, तो ये कौन सी नस्ल है? ये देसी माल है। ये टैडी नस्ल है। हाँ, टेडी। हाँ, ये देसी दो इधर जो होती हैं ये छोटी वाली हैं, ये टैडी। ये देख लें माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ है। ये देखें, ये चेक कर लें। हाँ, ये देख लें, ये माशाल्लाह ये बच्चे, ये इनकी उम्र कितनी है? उम्र इन्होंने वाली है तो मैं ही है। तकरीबन 2-3 महीने, हाँ, 2-3 माह की हैं। हाँ। अच्छा, तो ये सर्दियों में ना ये कऊ का दरख्त होता है जो वो बात कर रहे थे, वो खिलाते हैं। तो अच्छा, ये बात बताएं, ये सास जो अभी सर्दियाँ होती हैं शाम को ये दाने खिलाते हैं, मकई की हो गई या गंदम की, ये पका के ये चीज़ें होती हैं इनको बकरियों को दी जाती हैं। तो ये देख लें टैडी नस्ल है माशाल्लाह, बहुत ही प्यारी चीज़ है। मैं आपको सब बकरियाँ इधर से पास से होकर दिखा दूँ। हाँ, छोटे बच्चे भी हैं। हाँ, ये देखें, छोटे बच्चे। ये देख लें, ये माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ें हैं। चलो अंकल सब फिर बातचीत करते हैं। अच्छा, ये बताएं कि जब ये बीमार शिमार हो जाती हैं तो इनको क्या कुछ खिलाते पिलाते हैं? नमूनिया हो गया या फिर इनका क्या सेटअप होता है? बीमार हो जान तो फिर इन्हें की दवाई दारू देना पैना। ठीक है। ते कोई टिक्के शिक्के भी लवाने पैने। हाँ, डॉक्टर को लूँ। हाँ, डॉक्टर को टिक्के लवाने पैने। और राती जरा असां मतलब काश थल्ले सटने हैं। हाँ, वही जगह ठंडी होनी है। हाँ, जानवरों के रहने की जगह, जैसे मैंने आपको पहले भी एक वीडियो में हाँ, बताया था, जानवरों के रहने की जगह है ना जो वो गीली नहीं होनी चाहिए। ठीक है। हाँ, और गिल्ली हो गया। रात का खड़ा पानी, ठंडा पानी ना पिलाएं। ठीक है, ये चीज़ें होती हैं कि ठंडा भी पी होनी है, जे ना गर्म है तो ठंडा पी होनी, प्यास लगी जाए। प्यास लगी हुई है। पी हाँ, होनी है। लेकिन कोशिश करनी चाहिए है कोशिश करने आसां में चलो गर्म पानी दिया। कि गर्म पानी दें। हाँ। बिल्कुल पर ठीक है। ये तावला माल होना जल्दी पानी पी के ना हाँ, जिसको लब्भा उत्थे मुंह तुन्नी की ना पिछ। ये गल है। चलो, एहतियात करनी पैनी है ना। एहतियात तो करनी पड़ेगी। हाँ, तो ये तुसीं कितना अरसा होई है कि बकरियां रखे हैं? बकरी रखे हुए ये चलो 2 साल करी छोड़ो। 2 साल होई है। हाँ, 2 साल हुई है। ठीक है। तो हूँ तुसां कोल माशाल्लाह
काफ़ी बकरियां अल्लाह ने सेहत दा तो एक आध ये बकरी ना कितने की नहीं विकी जानी है मतलब बकरा शकरा वैद सोना बकरा वै ते बकरी थोड़ी खिदमत वै बकरी मेरा माल हो ना चंगी ठीक ठाक तो फिर चलो बिकी जानी है माल 35,000 तक। हाँ 35। ठीक है। अच्छा ये मैं आपको बताऊं कि हमारी तरफ ना रेट काफ़ी कम है शहरों की निस्बत। जैसे कि अब ये बकरी है ना, ठीक है, आप शहर में कहीं पे लेने जाएं तो आपको 30-35 से कम की नहीं मिलेगी हैं। लेकिन यही बकरी ये जो जा रही है बूरी बकरी, यही बकरी आपको इधर 20-25 में मिल जाएगी। क्या ख्याल है? हाँ। अगर आपको किसी भी किस्म की बकरियां या कोई भी चीज़ चाहिए हो ना तो हमसे रब्ता कर लें, हम आपको अच्छी कीमत में अच्छी चीज़ें आपको दे दिया करेंगे। ठीक है ना? हाँ, तो अगर कोई बंदा फर्ज करो कीमत अच्छी देता है तो हम बेच भी देंगे। क्या ख्याल है? हाँ सही है ना। हाँ कीमत है फिर तो चलो बंदा बेच ना, कीमत थोड़ी है फिर देने में मकसद ही कोई। हाँ मकसद नहीं है। हाँ ये तो है ना। कौन बंदे मुँह पूछने मुफ्त कौन दे ना की ये गल है। ये आने 4-5 हज़ार नहीं दियो 4-5 नहीं देना मैं यही बात है। आहो 4-5 नहीं है निकी नहीं है था 4-5 हज़ार को कुल दे देंगे। असल में अंकल 4-5 हज़ार की इसलिए बात कर रहे हैं कि हमारी तरफ ना ये काफ़ी कम रेट है। अगर बनिस्बत हमारे चैनल के आप दूसरों के चैनल विज़िट करें यूट्यूब पे तो आपको पता चलेगा कि ये जो आपको बच्चे नज़र आ रहे हैं ना 1-2 दिन के होंगे तो ये कहेंगे 10-12 हज़ार का जी ये बच्चा है। लेकिन झूठी वाली बात नहीं है, मुनासिब रेट होगा 6-7 तक हम भी दे देंगे, 5 तक भी हो जाएगा। ठीक है, जो भी अगर किसी भाई को चाहिए तो वो हमसे रब्ता कर लें। हमारे थ्रू आपको बहुत ही अच्छे रेट पे और बहुत ही मुनासिब चीज़ें मिला करेंगी। ये देखें, ठीक है। अच्छा ये बात बता दें कि इनकी क्या कुछ कीमत वगैरह है, इन्होंने क्या कीमत है, मतलब ये बड़ी बकरी है एक अगर कुछ चाहिए नहीं आया था कितने में दी हो तो? 1,30,000। ठीक है। और वो जी निके बगरोटियाँ जो अगर कुछ चाहिए ना आया छोटे बच्चे ने जड़े तो एक तकरीबन कितने लबी जैसी? ये लबी जैसी करीबन 4-5 हज़ार ना एक बच्चा। ठीक है। हाँ मुनासिब भी कर लेंगे। अगर तो कोई खूबसूरत हो प्यारा हो तो उसका अपना अलग रेट होता है। और वो जो बड़ी बकरी है वो जो सफ़ेद वाली है वो कितने नहीं है? वो भी 30,000 तकरीबन 25-30 तक सारी मिल जाएंगी। वो भी एक वो पीछे है वो ऊपर है वो जो आपको पहले दिखाई। तो आप देख लें कि माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ें हैं। आप ये देखें, ये जो फीमेल है ये वाइट वाली छोटी माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ है। अभी मैं आपको पास से होके दिखाता हूँ। ये देखें, ये वो देखें, ये चेक करें, आप चीज़ चेक करें माशाल्लाह बहुत ही प्यारी है। ये टैडी नस्ल में हमारे पास हैं। तो उम्मीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आएगी। ये देखें, ये दो ये हैं और ये सब जो अंकल बता रहे हैं ना तकरीबन ये 25-30 तक हम दे देंगे आपको अगर किसी भाई को चाहिए हो तो। हाँ ये देखें, ये अंकल ने भी पकड़ा हुआ है। अच्छा ये बगरोटी है बगरोटा है? ये बगरोटी है। ठीक है। तो इसे अगर किसी भाई को ये भी चाहिए हो ना तो ये 5-6 हज़ार की ना आपको मिल जाएगी। 5-6 हज़ार दिया है। हाँ कीमत इसकी मुनासिब रेट है क्योंकि महंगा लाडली है लेली वाली। हाँ बहुत लाडली। असल में जानवर इसीलिए उसकी अच्छी नशो नमा होती है। प्यार करनी तो प्यार करनी तो अच्छा नशो नमा इसलिए होती है कि आप उसको खूब प्यार दें। ठीक है। ये देखें माशाल्लाह इन्होंने बहुत जानवर रखे हुए हैं ना, बहुत प्यारे रखे हुए हैं ताकि ये देखें माशाल्लाह। अच्छा चलो ठीक है, फिर आपसे नेक्स्ट मुलाकात होती रहेगी। तो उम्मीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। तो नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़। हमारा चैनल लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो अंकल से फिर हम बात करेंगे। चलो ठीक है अंकल, फिर गलबात हो सी सुना और फिर कुछ अच्छा कर संगोल। ठीक है हाँ मुलाकात हो सी। अब्दुलरहमान नाम है इनका, इनके नाम अगर आप कोई पैगाम देना चाहें तो दे सकते हैं। तो हमारा चैनल लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो दुआओं में याद रखिएगा। और अगर आपने कोई भी बात हमसे पूछनी हो ना तो कमेंट बॉक्स में लिख दिया करें, तो हम आपको बता देंगे, उसका आंसर कर देंगे। तो ठीक है फिर अल्लाह हाफिज़। ये बकरी थी जो मैं आपको पहले बता रहा था।
हाँ, तो शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।